दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक ये टीवी कोई कंपनी है नहीं इस पर, तो कमी दोस्तों आपको बताते हैं। कमी ये कि बरसात की कमी आ चुकी है, इसमें बारिश हुई नहीं कि कमियाँ आनी शुरू हो चुकी हैं। तो इसमें कमी ये रही कि अभी मैंने जैसे इसको पावर लगाया था चेक करने के लिए कि कमी क्या है, तो बॉडी को मैंने टच किया पावर लगा के, तो हल्का सा करंट मुझे लगा। तो ये कमी ये रही। और दूसरी कमी कस्टमर कहनी थी कि इसमें आवाज़ सही से नहीं आती है, तो उसको भी हम देखते हैं। सबसे पहले तो ये देखिए हमने लगाया है सीरीज में, और सीरीज में इतना ज़्यादा सीरीज जल रहा है, लेकिन टीवी ऑन कंडीशन में अंदर से कुछ आवाज़ें आ रही हैं। तो इस कंडीशन में आपको टीवी मेरे हिसाब से नहीं चलानी चाहिए, नहीं तो इसके अंदर कुछ भी हो सकता है। मतलब शॉर्टिंग हो सकती है या फिर इसका पिक्चर ट्यूब ख़राब हो सकता है। मतलब कुछ कहने को नहीं दोस्तों, इसका जो मन सो करे ये फॉल्ट में हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर इसकी कोई सीमा नहीं होती है कि इस फॉल्ट में आपकी टीवी कहाँ तक ख़राब हो जाए। ठीक है, तो कोशिश करिए कि इस कमी को जल्दी से बनवा दीजिए और अपनी टीवी को बरसात के सीज़न में थोड़ा सा अच्छी तरह से केयर करें, उस पर नमी का थोड़ा सा कम प्रभाव हो। तो फ़िलहाल इस पर देखते हैं क्या कमी है इसके अंदर। देखने तो यही लग रहा है कि इन्होंने काफ़ी ज़्यादा इसमें लापरवाही की है। इन्होंने क्या मतलब, जहाँ जिस घर में दोस्तों नमी रहती है दोस्तों दिक्कत तो होगा ही थोड़ा सा, तो इसीलिए LCD LED आ गई है। तो फ़िलहाल देखते हैं खोल के इसको। हमने इसको ओपन किया और ये क्या देखिए, इसको कहते हैं दोस्तों लापरवाही। हो सके तो आप सब ना करिएगा। ये देखिए, देख सकते हैं आप सब, इसका बिल्कुल ये EST का वायर बिल्कुल जल चुका है। और देखिए लापरवाही है दोस्तों, इसको कह सकते हैं। यहाँ से जलना शुरू हुआ है, यहाँ से जलते हुए कस्टमर ने दिखाया नहीं, और करते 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 कहाँ तक पहुँचा है देखिए, यहाँ तक पहुँच चुका है। ये यहाँ तक वायर कितना बचा, इतना बचा। अब ये बनने से भी रही, अब ये नहीं बनेगी दोस्तों। अब इसका पूरा EST चेंज होगा। ठीक है, तो अब एक बार आपको चला के दिखा देते हैं किस तरह से अंदर से ये शॉर्टिंग कर रहा होगा। ये देखिए, देख सकते हैं पूरा जो है कि शॉर्ट कर रहा है। लापरवाही कहेंगे दोस्तों, क्या कहेंगे इसको, क्या बताया जाए। जब पिक्चर ट्यूब ख़राब कर लेंगे तो लेके आएंगे। हालांकि इनका जो बचा है, तो ये सब क्वालिटियाँ होती हैं टीवी की जो बच जाती हैं, लेकिन कस्टमर की लापरवाहियाँ होती हैं। जो कितनी भी अच्छी टीवी हो उसका, अब क्या बोलें, अपनी भाषा में बोल देंगे तो यूट्यूब वाले क्या बताया जाए। तो चलिए ठीक है, इसको हम अभी रखते हैं। कस्टमर से पूछने के बाद इसमें हाथ लगाएं, क्योंकि ख़र्चा थोड़ा सा EST का लंबा हो जाता है, 400-500 रुपये। तो इतना तो आ ही जाएगा, नॉर्मल सा है। क्योंकि IC तो इसमें भी ख़राब है, IC ख़राब होगी, साउंड नहीं आ रही थी ना, IC ख़राब है कन्फर्म। क्योंकि EST पे जब ये शॉर्ट करता है तो कुछ ना कुछ लेकर ही जाता है। तो ठीक है, चलिए कस्टमर के आने तक का वेट करते हैं। इनका नंबर दिया गया, इस पर कॉल करके हम पहले बात कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, तो थोड़ा सा वेट करेंगे हम, पूछने के बाद हम बात करेंगे, फिर से इसका वीडियो बनाएंगे। ठीक है, हो सके तो आप सब ये लापरवाही ना करिए, और पूछने के बाद हम इसका पार्ट 2 बनाएंगे, क्योंकि कस्टमर हो सकता है बनवाए ना बनवाए, क्योंकि कोई भरोसा नहीं है। ठीक है दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर वीडियो को पार्ट 2 बनता है तो आपको इसका वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ज़रूर दे देंगे। ठीक है दोस्तों, तो मिलेंगे नए वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।